बहुत दिनों बाद आज बारिश हुई। जोर से नहीं, बिल्कुल धीरे से, बेहद खामोशी से। शरीर पे गिरे तो एक कोमल एहसास, जैसे किसी ने प्यार से छुआ हो। दूर दिखते पहाड़ बहुत दिनों बाद आज बादलों में गुम गए। एक भीनी हवा छूकर गुजरती जाती है, सांसों के साथ अंदर तक आ जाती है। चेहरे पे एक मुस्कुराहट रह रह उठ जाती है। सब कुछ एकदम धीरे हो जाता है, सब कुछ धुल सा जाता है, बाहर भी और अंदर भी। एक ठहराव, एक शांति, एक सुकून।